नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आसान गृहस्थी यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं 2 महीने पहले एक कटिंग लेके आई थी जयपुर से। मैंने आपको बताया था कि वीडियो भी बनाई थी, लेकिन मैं आज इसको ये इसलिए दिखाना चाहती हूँ कि कई बार कई कमेंट आते हैं कि नहीं लगते। हो सकता है कि आप टाइम से नहीं लगाए होंगे या पानी की प्रॉब्लम हो गई होगी, लेकिन आप अगर ये बारिश का मौसम था इसलिए इसमें अच्छे से ये पौधे लग गए हैं और अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। इसीलिए मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ। अगर आपको ये मेरा आइडिया पसंद आया हो तो लाइक करें और शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।